रहे हैं। हाँ चलिए भाई, हम स्टॉकहोम लॉन से भाई यहाँ भी आ गए, हमारे रोज का है। जब तक कार चलाऊंगा तब तक इसको खींचूंगा। रुक जाइए, बना लूँ। वेदर बहुत अच्छा है आज, इधर बढ़िया है। धूप भी बढ़िया है, सब खेत जुत गए। जल्दी ही आने वाला है, इतने समय अंधेरा हो जाएगा सब। हाँ हो जाए। हाँ लगेगा कि बहुत ही रात हो गई, अब कौन बाहर निकले, अरे कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाएगा। आदमी सोचता है सर। हाँ अंधेरे से आदमी डरता है। अबे चल, इतने समय हो जाएगा अंधेरा। 4:19 से तो हो रहा। हाँ